हाय दोस्तों, मेरा नाम है जगह शर्माली और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल जगह शर्माली। तो सबसे पहले नमस्कार। ये जो आप देख रहे हैं सामने, यह है मैंने जो 7 दिन पहले ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से एमरन पावर बैंक, जो कि आ चुका है। मैंने आज ही रिसीव किया। तो चलिए इसका करते हैं अनबॉक्सिंग कि आखिर में ये कैसा है रियल में। चलिए करते हैं। गाइस, मैंने ओपन कर लिया है ताकि थोड़ा सुविधा है। देखते हैं कैसा है। तो अच्छा ही है। वाह, एक्चुअली मेरा ये ब्लैक कलर में है, जो मैंने किया था ब्लैक कलर में। 20,000 mAh बैटरी, मेड इन इंडिया, PP20। और ये आप देख रहे हैं 20 डेज़ का वारंटी, जो आप पहुँच सकते भी इसके देख सकते हैं। जो किया था वही है, एकदम ठीक है। चलिए इसको भी देखते हैं। मेड इन इंडिया। ये थोड़ा एक हाथ से रिकॉर्डिंग करने में सुविधा हो रहा है, इसलिए थोड़ा सा कट करना पड़ रहा है, इसके लिए सॉरी। चलिए, वाह वाह, जब ये बैग भी है, देख रहे हैं आप, नाइस। एंड ये केबल जो कि सी टाइप, वाह देखिए आप, सी टाइप। जब देख रहे हैं फास्ट चार्जिंग का बेनिफिट जहाँ यहाँ मिलने वाला है। आप शायद देख नहीं रहा होगा, आपको थोड़ा फोकस कर दिखाता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ दिखाने का। नहीं हो रहा है, देख रहे हैं अभी जो वाइट पे जो अंदर कोट किया हुआ है। हाँ, ये ठीक है। तो ये रहा मेरा मेन चीज, मैन। ओ यार, ऑसम यार। इसका तो वज़न भी तकरीबन 350 या 400 के आसपास होगा, आप देख रहे हैं। अच्छा, ये रहा इसका यूज़र मैनुअल, जिसको ठीक से देखना पड़ेगा, कोई बात नहीं। ये रहा इसका एयरफोन जैक। ओ मैं ठीक है, ओके। ये इसका वारंटी कार्ड, आप देख रहे हैं वारंटी कार्ड इसका। या कार्ड 5 स्टार रेटिंग किया हुआ है। ये कस्टमर, आई एम सॉरी, ये वारंटी कार्ड नहीं। थैंक्स फॉर चूजिंग एम्ब्रेन, या ठीक है, थैंक के साथ मैंने भेजा है। इसमें वारंटी कार्ड नहीं दिया है, कोई बात नहीं। फिलहाल तो यहाँ पर है सर्विस सेंटर, कुछ होने से है सपोर्ट करने में। तो चलिए देखते हैं। करे पर हटाइए तो रुकिए। वाह, अभी तक ये जरा ऑन ही है। मॉडल इनपुट आउटपुट दिया हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पर 2 आउटपुट दिया हुआ है, तो चार्जिंग पॉइंट, ठीक है। कोई इसका ये सबसे अच्छा लगा, ये इसको ऑफ करने का ये है। ऑफ हो गया, नहीं हो यार।
चलिए देखिए अब ऑफ हो गया ये। थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा कुछ सेकंड का। चलिए कोई बात नहीं, ये मैनेज करना पड़ेगा। तो ये रहा पावर बैंक, एम्ब्रेन पावर बैंक। तो आपका अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो या फिर कोई गलती हुई हो तो माफ़ कीजिएगा, और अगर अच्छा लगा हो तो थोड़ा लाइक कीजिएगा। तो थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। फिर आते हैं अगले वीडियो पर। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद।